The Indian brick industry is the second largest producer of bricks after China in the world. It has more than 1 lakh operating units nationwide, producing approximately 140 billion bricks every year. These workers are engaged in brick kilns for their sustenance. They work in brick kilns for about 7 to 9 months in a year, along with their children. पिछले साल अक्टूबर के महीने में मैं कलकत्ता से गुवाहाटी बाय ट्रेन जा रहा था। जब हमारी ट्रेन कुछ बिहार रेलवे स्टेशन पर रुकी तो मैंने प्लेटफॉर्म के दूसरी तरफ पाया कि बहुत सारे बच्चे अपने परिवार के साथ कहीं जाने की तैयारी में थे। मैं समझ नहीं पाया कि ये क्या हो रहा है। जब मैं वर्कशॉप से गुवाहाटी से वापस आ रहा था तो मैं कुछ बिहार स्टेशन पर उतर गया तो मैंने देखा कि एक और परिवारों का जत्था अपने बच्चों के साथ कहीं जाने की तैयारी में था। तो मैंने पता किया तो ये लोग हरियाणा जा रहे थे। मैं भी उनके साथ हो लिया और मैं इनके साथ जा पहुंचा हरियाणा के झज्जर जिलों में। A large number of poor migrated to developed regions from West Bengal in search of employment. People also migrate from Rajasthan, Bihar, and Uttar Pradesh to the Jhajjar district of Haryana. As a matter of fact, this is the appalling state of affairs in Jhajjar, which is just 52 kilometers away from the capital of India. It is needless to talk about the prevailing conditions in the other remote parts of the country. Alarmed by the pathetic situation, the Bhavishya launched an initiative towards eradication of child labor and providing non-formal education in the brick kilns of the Haryana state by getting support from Haryana Prathmik Shiksha Pariyojana Parishad. The society has ventured upon the task of launching Bhatta Pathshala project with an aim to impart non-formal education to the children engaged in brick kilns. The society has set up 63 centers with the enrollment of 1,753 children at different places in Jhajjar. One Bhatta Pathshala is generally established for 25 children in the age group of 6 to 14 years. It focuses on enhancing the quality of education and team spirit by using remedial methods. The project had checked the violation of right to education and helped in its implementation as well, and more than 412 children had been enrolled in regular schools in their native villages. The project is inspected and monitored by the project supervisors regularly. हमने इन्हें नवंबर के महीने से पढ़ाना शुरू किया और जून के महीने तक इन्हें पढ़ाया। Classes commence at about 9 a.m. every day and continue till the afternoon. Children are provided with educational materials like bags, books, slates, copy, pencils, drawing materials, educational toys, etc. All the children enrolled in this are provided with lunch under the midday meal scheme of the government. It is the responsibility of the volunteers to arrange and serve meal to the children. मध्यान्ह भोजन योजना बच्चों में के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए न्यूट्रियस फूड के रूप में दी जाती है, जिससे बच्चों में स्कूल के प्रति आकर्षण बढ़ता है। भोजन में हलवे का प्रावधान है, खीर देने का है, पुलाव का है, और मौसमी सब्जियों के साथ रोटी दी जाती है, जो न्यूट्रियस फूड है। 16 प्रकार की रेसिपी निर्धारित हैं। बच्चों में जो प्राइमरी के बच्चे हैं उनको 100 ग्राम राइस या व्हीट, चावल या गेहूँ, और अपर प्राइमरी को 150 ग्राम मात्रा निर्धारित हुई है। इससे बहुत फायदा है, बच्चों का स्वास्थ्य का लाभ है,
दूसरे बच्चे पढ़ाई में रुचि लेते हैं, स्वास्थ्य ठीक होगा तो उनका ए साउंड माइंड एंड साउंड बॉडी। The selected educational volunteers are provided with training. It has been organized with a view that the educational volunteers are the backbones of the project. Their fruitful teaching will only run the project successfully. इस कार्यक्रम को सफल रूप से चलाने के लिए हमने वहां के गांव के शिक्षित बेरोजगारों के साथ बैठक की एवं उन्हें भी इस अभियान में जोड़ा। हमारे यहाँ जो है सर्व शिक्षा अभियान के तहत आउट ऑफ स्कूल बच्चों को स्कूल में लाने के लिए, उनको जाने के लिए लाने के लिए जो भट्ठा पाठशालाएं जो खोली गई हैं, जो है एनजीओ के थ्रू जो है ये भट्ठा पाठशालाएं चलाई जा रही हैं। हमारे जो है दुर्ग जिले के अंदर जो है 450 से ज़्यादा बच्चे हैं और इनके अंदर जो है लगभग 400 पाठशालाएँ जो है वो चल रही हैं। देखिए ज़्यादातर ये बच्चे हैं माइग्रेंट लेबर के हैं, ये जो हमारी शिक्षा है इससे वंचित रहे हैं और इनको शिक्षा देने के लिए जो है एनजीओ के थ्रू जो है TLM TLE जो है प्रोवाइड की जाती है और एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जो है वो प्रोवाइड की जाती है। गवर्नमेंट ने राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है वो लागू कर दिया है और उसकी अनुपालना में हर बच्चे को स्कूल में लाना जरूरी है और इसलिए जरूरी है कि भी हर बच्चा स्कूल में आए और इन बच्चों को स्कूल में लाने के लिए इस तरह की पाठशालाएँ खोली जानी जो है वो जरूरी है। ये जो माइग्रेंट लेबर के बच्चे हैं इनको शिक्षा देने के लिए ये एक अनूठा तरीका है, सिलेक्टेड एनजीओज को जो है काम जो है दिया गया है और इसके लिए मैं खास करके एनजीओज को भी जो है ये सलाह देना चाहूँगा कि वो इसके फॉलोअप के लिए जो है ये प्रोजेक्ट को जो है आगे सुचारू रूप से रखने के लिए डिफरेंट प्रोजेक्ट्स जो है वो जैसे ट्रैकिंग प्रोजेक्ट्स है इस तरह के प्रोजेक्ट सेंक्शन करवा के उन बच्चों की जो है शिक्षा को जो है कंटिन्यू रखा जा सके। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज ऑल्सो फॉर्म पार्ट ऑफ द डेली रूटीन्स। जो बाहर से आए हुए ये बच्चे होते हैं जो इनका का ये हमारे बच्चे जो 6 महीने के लिए आते हैं और बाद में चले जाते हैं, हम ये चाहते हैं कि ये बच्चे भी अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके और भी हमारे देश का जो है नाम ऊंचा कर सके। हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारा उद्देश्य ये है कि हम ये बच्चे भी पढ़े लिखे हों। पाँव है नन्हे तुम्हारे हल्का तुम इन्हें न समझो, सवालों की सीढ़ी पे चढ़ के बूंदे तुम ज्ञान को चख लो। Assessments are conducted at the end of the sessions and progress cards are given to the children, thus enabling them to continue their education after returning to their native villages. मेरा नाम जितेंद्र है, राजस्थान से है। हमारे मम्मी पापा ईंटों की निकासी करते हैं और मैं स्कूल में जाता हूँ, अच्छा खाना मिलता है, पढ़ लिखकर टीचर बनना चाहता हूँ। मेरा नाम मोनिका है, हम बड़ा पिचोपा से आए हैं और मम्मी पापा बराई करते हैं, हम पढ़ाई करते हैं स्कूल में, अच्छा खाना मिलता है, पूरी पढ़ाई करके वाइजाग चलाना चाहती हूँ। इस कार्य अवधि के दौरान हमने पाया कि यहाँ पर बच्चों का एब्यूज़ भी होता है, यह एब्यूज़ सेक्सुअली भी है, फिजिकली भी है और चाइल्ड एब्यूज़ के रूप में भी है। यहाँ पर बच्चों की कंडीशन बहुत ही ख़राब है, यहाँ तक कि मैल न्यूट्रिशन भी बहुत बुरी हालत। यहाँ पे कार्यक्रम के दौरान सबसे बहुत अच्छा फ़ायदा ये हुआ कि इन भट्टों पर बच्चों को बाल मजदूरी के रूप में भी समय समय पर लगाया जाता रहा, लेकिन रेगुलर रूप से चलने वाले इन भट्टा पाठशालाओं में हमारे स्वयं सेवकों ने चाइल्ड लेबर के प्रति वॉच डॉग का काम। मेरा नाम हुआ पढ़ने जाते हैं, मम्मी पापा एक पाते और पढ़ के जाते हैं डॉक्टर, खाना भी यह कार्यक्रम ने शिक्षा के अधिकार के तहत बच्चों को शिक्षा देने का बीड़ा उठाया एवं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के प्रति भी एक कदम बढ़ाया।
One cannot explain the joy which we see in the eyes of the children when they are lined up to go to the pathshala with bags on their shoulders for the first time in their life. We could clearly see the twinkles in their eyes. And the parents cannot stop smiling after seeing their children in pathshala. We look forward to sharing the many wonderful successes of this initiative over the coming years. Thank you again for your kind passion, dedication and generosity. You have helped to transform the lives of thousands of children. शिक्षा है अब हर बच्चे का अधिकार, अब पढ़ना पक्का।